हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका हमारी आज की हिंदी की क्लास में। आज हम पढ़ेंगे पाठ्य पुस्तक 1 का अध्याय 10 ओ की मात्रा वाले शब्द। तो बच्चों, आज हम ओ की मात्रा वाले शब्दों को पढ़ेंगे। चित्रों को देखकर बताइए कौन है हम। लुक एट द पिक्चर्स एंड टेल हु वी आर। ये है समोसा। तो हम कैसे लिखते हैं? स प्लस म प्लस ओ की मात्रा प्लस स प्लस अ, तो ये बना समोसा। और ओ की मात्रा कहाँ लगी है? म के ऊपर। ये क्या है? ये है तोता। तो हम लिखते हैं त प्लस ओ की मात्रा प्लस त प्लस आ की मात्रा, तो बनता है हमारा तोता। ये है ढोलक। तो हम लिखते हैं ढ प्लस ओ की मात्रा प्लस ल प्लस क, ये बनता है हमारा ढोलक। केवल पठन हेतु, ओनली फॉर रीडिंग। तो बच्चों, चलिए कुछ ऐसे शब्दों को जानते हैं जिनमें ओ की मात्रा लगती है, जैसे छोर, कोट, शोर, धोती, लोमड़ी, छोटा, कोटर, कठोर, मोटा, भरोसा, चोर, नोट, ठोकर, भोर। तो बच्चों, हमने देखा तो कितने सारे ऐसे शब्द होते हैं जिनमें ओ की मात्रा लगती है। श्रुतलेख, डिक्टेशन। तो बच्चों, इसमें क्या करेंगे? इसमें है कुछ डॉट्स जिनको हम आपस में जोड़ेंगे और शब्द बनाएंगे, जैसे होली, समोसा, बोतल, कोयल, दोपहर। तो बच्चों, इसी तरह आपको भी नीचे दिए गए हुए डॉट्स को मिलाना है और शब्द बनाना है। चतुर लोमड़ी, क्लेवर फॉक्स। तो चलिए पढ़ते हैं चतुर लोमड़ी के बारे में। होली का दिन था, चालाक लोमड़ी ने खरगोश से कहा, मेरे दोस्त आओ तुम भी होली खेलो। कल की बात छोड़ो, अब मुझे और मत सताओ। वन से मोटी मोटी लकड़ी चुन कर लाओ, होली जलाओ, होली मनाओ, थोड़ा सा गुलाल मुझे भी लगाओ, फिर गले लग जाओ। होली के दिन खेलो, कूदो, नाचो और गाओ। चाहो तो ढोल भी बजाओ, आपस का बैर मिटाओ। खरगोश बोला, ना बाबा ना। तोता बोला था, उसने जोर जोर से शोर मचाया था। वो रोया था, तब भी तुमने उसे न छोड़ा, उसे मार कर खा गई। लोमड़ी रानी, तुम बहुत चालाक हो, माफ करो, तुम अपने घर जाओ, मुझे अपने घर जाने दो। कहकर खरगोश भाग गया। सचमुच चालाक का भरोसा कभी ना करें। तो बच्चों, हमने यहाँ पे एक छोटी सी कहानी पढ़ी जिसमें क्या है, चालाक जो लोमड़ी है वो खरगोश को कहती है कि आओ कल की बात भुला दो, दुश्मनी भुला दो और हमारे साथ होली खेलो। लेकिन खरगोश क्या कहता है कि नहीं, तुम बहुत चालाक हो, तुम इस बहाने से मुझे मारकर खा जाओगी। तो हमें कभी चालाक का भरोसा नहीं करना चाहिए। तो आपने देखा कि कैसे बहुत सारे ऐसे शब्द हैं इस कहानी में जिनमें ओ की मात्रा लगी हुई है, जैसे हो, खरगोश, करो, छोड़ा, दो। तो बच्चों, इसी तरह से हम ओ की मात्रा वाले शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। अभ्यास, एक्सरसाइज। जरा बोलिए स्पीकिंग स्किल्स। प्रश्न 1, दिए गए शब्दों को बोलकर पढ़िए। रीड द गिवन वर्ड्स अलाउड, यानी कि हमें बोलकर उत्तर देना है। चलिए अब शब्दों को बोलते हैं। मोहन, सरोज, कोयल, गोल, लोटा,
प्रश्न 2, चित्रों को पहचान कर शब्द पूरे कीजिए। आइडेंटिफाई द पिक्चर्स एंड कंप्लीट द वर्ड्स। तो बच्चों, यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दे रखी हैं, हमें इन्हें पहचानना है और इनके नाम को यहाँ पे पूरा करना है। जैसे कि क, तो बच्चों ये है कोट, तो हम लिखेंगे यहाँ पे क और क पे ओ की मात्रा, और ये बन गया कोट। ट पहले से लिखा हुआ है। ख ये है नोट, तो हम लिखेंगे ना पे ओ की मात्रा, और ये बना हमारा नोट। घ ये है कोयल, तो हम क्या लिखेंगे, क पे ओ की मात्रा और ये लिखा हुआ है, तो ये बना कोयल। घ ये क्या है, ये है समोसा, तो हम लिखेंगे म पे ओ की मात्रा और ये बनेगा समोसा। जरा रंग भरिए, आर्ट इंटीग्रेटेड एक्टिविटी। प्रश्न 3, चित्र को देखकर रंग भरिए। कलर द पिक्चर बेस्ड ऑन व्हाट यू सी। तो बच्चों, ये किसका चित्र है, ये है एक जोकर का चित्र, जिसमें बहुत सारे जो है रंग भरे हुए हैं। तो यही रंग आपको इस वाले चित्र में भी भरने हैं। तो बच्चों, इसी के साथ हुआ आपका ये अध्याय पूरा। मिलते हैं अगली क्लास में।